नमस्कार लॉ मराठी एंड मैथ्स मधे तुमसे स्वागत है मराठी टूटोरियल इतवी आपली समस्या आपले उपाय चित्रा मध्य तुम्हें बगत कि एक छोटी मुलगी तीचा आजी बरबर ब्रिज पुलावर उभी आहे एक छोटी बच्ची अपनी दादी या नानी के साथ ब्रिज पे खड़ी है और वो पॉइंट कर रही है ब्रिज के नीचे से जो नदी बह रही है उसमें नदी बहुत पोल्यूटेड लग रही है राइट नदी में बहुत सारा कचरा है बहुत सारे ग्रीन प्लांट्स उगाए हैं तो देखते हैं क्या समस्या है समस्या मीन्स प्रॉब्लम और उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है नीता उस छोटी लड़की का नाम है नीता नीता आज ही है बग नदी तीन पानी दिशत नहीं तो नीता कह रही है ग्रैंडमा लुक वी कांट इवन सी द रिवर वॉटर आजी हो नदी जलपर्णी उगवली आहे जलपर्णी जैसे ये वीडियो में दिख रहे हैं जो ग्रीन प्लांट्स आते हैं वो उसके देर आर वॉटर प्लांट्स ग्रोइंग इन द रिवर नीता जलपर्णी मंजी का आजी व्हाट इज जलपर्णी उगवन वनस्पति इट्स प्लांट इन इट वो इन दानी अशुद्ध प्रदूषित इट ग्रोज व्हेन वॉटर बिकम डर्टी और पोल्यूटेड नीता आजी आप नदी च पानी प्रदूषित ग्रैंडमा इज इट बिकॉज ऑफ अस द रिवर वॉटर गॉट पोल्यूटेड सुनीता so, ये अपने दादी के साथ बात कर रही है ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन आप आज ये बता रही है रोनीता तो ने पूछा ना कि क्या हमारे वजह से ही पानी पोल्यूट हुआ है क्या तो आज ये बोलती है हो यस मानसान वाइट सवई मोड़े नदी ची हानि होता है और शिव से बिकॉज ऑफ पीपल्स बैड हैबिट द रिवर इज गेटिंग हार्म्ड फ्रॉम सिटी रासायनिक वापर शहरा केमिकल पिटीज किंवा कारखान्याच्या कारखान्या नायट्रोजन व फॉस्फरस द्रव्य पिसली जो फॅक्टरी uh, वेस्ट होता है जो नदी में उसका पानी छोड़ा जाता है उसमें नाइट्रोजन और फॉस्फरस होता है उसकी वजह से ये जलपरनी वाढते दिस वॉटर प्लांट्स ग्रो जलपरनी खे अर्था ने जल प्रदूषण आहे द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स इन अ वॉटर प्लांट्स इन वॉटर इज अ साइन ऑफ वॉटर पोल्यूशन आप देख रहे हो इस वीडियो में ये बहुत सारी ऐसी चीजें दिखाई गई है कि जहां पे ये सारा दै अपना वॉटर वेस्ट है फ्रॉम तो ये सारी चीजें अब नदी में मिल जाती है तो ये जलपर्णी वाटर प्लांट्स ग्रो होते हैं ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन ओके नेता करे अरे रे आजी आता या जलपर्णी सरा चाह इज रियली फीलिंग बैड नेता ओ नो ग्रैंडमा। व्हाट शुड वी डू अबाउट दिस वाटर प्लांट्स नाउ आजी पानी दूषित होना नहीं अच्छी काजी पोल्यूट कैसे नहीं होगा तो हम छोटी छोटी चीजें क्या कर सकते हैं हम जो बारिश में आ, आ, हम जो जब कुछ कचरा बाहर डालते हैं फेंक देते हैं ऐसे रास्ते पे वो अल्टीमेटली जाके रिवर को मिल जाता है या सी को मिल जाता है तो हम हम जैसे छोटे बच्चों के साथ हम क्या कर सकते हैं डू नॉट वेस्ट वॉटर डू नॉट थ्रो गार्बेज ऑन द आउट साइड इट शुड थ्रो इन दस्टबिन तो हमारे तरफ से एज ए स्टूडेंट हम ये काम कर सकते हैं राइट right? अब हम जाते हैं आगे. ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन आई होप इधर तक आपको अच्छे से समझा है डू लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट हाउ डू यू हाउ है अब हम करते हैं भाषा अभ्यास जलपर्णी मीन्स एक्वेटिक प्लांट अब ये एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं वो जो आप बोलो कि सारे एक्वेटिक प्लांट्स गंदे होते हैं क्या नहीं कोई कोई एक्वेटिक प्लांट्स है तो दोज आर नॉट गुड दोज आर हार्मफुल फॉर वाटर बॉडी ओके अशुद्ध इम्प्योर डर्टी गंदा प्रदूषित पोल्यूटेड सांड पानी गंदा पानी स्वेज वाटर रासायनिक खत केमिकल फर्टिलाइजर

रासायनिक खत वेत्या और कारखान्या नाइट्रोजन व फॉस्फरस मुदूषित रिवर वॉटर गेट्स बिकॉज़ ऑफ वॉटर ये कॉमा यहाँ के बदले वॉटर के बाद होना चाहिए था फ्रॉम केमिकल फर्टिलाइजर्स फैक्ट्री वेस्ट कंटेनिंग नाइट्रोजन एंड फॉस्फरस इसका मीनिंग दिया है नेक्स्ट नदीचे पाणी प्रदूषित होऊ नये म्हणून काय उपाय करता येईल शहराची सांडपाणी नदीत सोडू नये नॉट रिलीज द वॉटर रासायनिक खतांचा वापर कमी करावा रिड्यूस द युज ऑफ केमिकल फर्टिलायझर आणि कारखान्याचे सांडपाणी शुद्ध करूनच नदीत सोडावे द क्लीन फॅक्टरी वेस्ट क्लीन फॅक्टरी वेस्ट बिफोर लेटिंग इट फ्लो इन टू द रिवर जलपर्णी उगवल्याने पाण्यावर कोणता परिणाम होतो जलपर्णी वाढल्यामुळे पाण्याचा प्रवाह कमी होतो पाणी दिसत नाही आणि जलप्रदूषण फ्लो स्लो डाऊन दिकम्स हार्ड टू सी अँड पोल्युशन इनक्रीस नदीमध्ये जलपर्णी होऊ नये यासाठी काय करायला हवे असे तुम्हाला वाटते आपण पाणी स्वच्छ ठेवायला हवे बी द वॉटर क्लीन सांड पानी नदी सोड़ू नए अवॉइड डंपिंग वेस्ट इनटू द रिवर आयावरण की काजी घी एंड टेक केयर ऑफ द एनवायरमेंट तो ये ओके okay, तो ये था अपना इता सात्वी का आ, समस्या आने का उपाय अब नेक्स्ट इसमें हम लेंगे आम ही जाहिरत वास्तु जाहिरत मीन्स एडवर्टीजमेंट ओके okay? आई होप आपको ये जो समस्या और सोलूशन का जो सेशन है वो समझ में आया होगा डू लाइक शेयर सब्सक्राइब और कहते कह, कहिए कही हर हर महादेव